So in the last lecture, what we had done was we had started with simultaneous linear equations. If you remember, हम लोग ने देखा था कि कैसे हम लोग दो equations को solve करते हैं. That is by making one of the terms of x or y as same term, and then we solve it. Okay. So एक time पे एक x या y को eliminate करते हैं, and then we get the value of either x or y. और फिर आगे सॉल्व करके सब्सटीट्यूट वगैरह करके वी गेट द वैल्यू. सो दैट इज हाउ वी यूज्ड टू सॉल्व द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. ओके, नाउ लेट अस कंटिन्यू विद द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज सॉल्विंग बट बाय यूजिंग द ग्राफिकल मेथड. ओके, सो वी विल बी सॉल्विंग बट बाय यूजिंग द ग्राफिकल मेथड. ओके, सो ये ग्राफ है जो हम लोग यूज करेंगे, बट ऑफकोर्स वी वोंट बी यूजिंग दैट ग्राफ राइट नाउ. सो यू कैन सी दिस इज द क्वेश्चन ओवर हियर. सी practice set 1.2. So in this, the first question, just take idea ke liye kiya hua. Someone has not muted themselves. Please mute yourself. Right. So in the practice set 1.2, we can see first question, we have been given two equations, and what is to be done is we have to find three coordinates, x and y ka teen points ko find karna hai. And we will draw it on the graph paper. So if you have a graph book or graph paper with you, then well and good. Okay, so that would be like better. Abhi to filhal I don't have a graph paper, so what I will do is I will just plot on the x and y axis, approximate values mark karke main draw karunga lines. Okay, so that is what I will be doing, but I will be cross checking it along with the app that we have. Okay, so main jo aap app hai usme bhi main aapko cross check karke equations bataun. And we will get the point of intersection, common point जो है हम लोग उसको find कर लेंगे. ठीक है, so that is how we are going to solve this question. Okay, so the first question is just a practice question, just एक idea देने के लिए. You can see what is given, x plus y equal to 3. So we have x plus y equal to 3, and the second equation is x minus y equal to 4. So let us first solve for x plus y equal to 3. So इसमें क्या required है? We require minimum 3 points. Okay, actually 2 point ही required है, but while solving we will require 3 points. So हम लोग ऐसे 3 points को लेंगे, 3 coordinates of x and y. Okay, so we will require 3 coordinates of x and y to draw a line. Okay. So you can see what is the first line or first value that I can take. Suppose I take x equal to 0. Okay. Suppose I took x equal to 0. So सोच के देखो, x plus y equal to 3 था. उसमें मैंने x का value को 0 कर दिया. मतलब ये चला गया यार. So what is the value of y that I will be getting? Correct. It is very clear that the point will be 3. So my point is 0 comma. Is this point clear for everyone? सबको ये point clear है? पहला जो हमारा coordinate है, that is 0, 3. Is this clear? Yes. Yes, sir. Yes. Okay. Now let us check for the second point also. So x plus y equal to 3. फिर से, now I will take y equal to 0. Okay. तो अब मैंने y को 0 कर दिया. So I am getting x equal to 3. So my point is 3, 0. Okay, so second point that I have obtained is 3, 0. Now I will substitute anything except for x equal to 0 or y equal to 0. So I have x plus y equal to 3. Suppose I took x equal to 1. So 1 plus y equal to 3. Aisa situation aa jayega. So I took x equal to 1. Ye sirf aa gaya. 3 minus 1. So I will get 2. So my point is 1, 2. Okay. So these are my coordinates. Okay. So this I have done for the first line. Ab same hum log second line ke liye bhi karte hain. Okay. Now remember that we require actually only 2 points, but third point jo hai thoda aur better line draw karne ke liye hum log kar rahe hain. But of course that will be better diagram if you are using a graph paper. Agar aapne approximate values liye to obviously that might not be like getting a good answer. Okay. So see to it that you are always trying to use, what can I say,
ग्राफ पेपर. सो अगर ग्राफ बुक है, ग्राफ पेपर है, तो दैट वुड बी बेटर. ओके, सो वी हैव एक्स माइनस वाई इक्वल टू 4 से स्टार्ट कर. ओके, सो यू हैव एक्स वाई एक्स कॉमा वाई. ओके, एंड अगेन वी विल रिक्वायर 3 पॉइंट्स. सो एक्स वाई एक्स कॉमा वाई. अगेन व्हाट आई विल डू इज आई विल टेक एक्स इक्वल टू 0. सपोज आई टुक एक्स इक्वल टू 0. ठीक है, सो मेरे पास इक्वेशन था एक्स माइनस वाई इक्वल टू 4 एंड आई एम टेकिंग एक्स इक्वल टू 0. सो व्हाट एम आई लेफ्ट विथ? आई विल बी लेफ्ट विथ वाई इक्वल टू माइनस. सो ये मेरा y का पॉइंट है माइनस 4. सो द पॉइंट इज 0, -4. सेम वे आई विल टेक y इक्वल टू 0, आई विल गेट x इक्वल टू 4. सो माय पॉइंट इज 4, 0. होपफुली ये बहुत ही सिंपल था, तो इसमें ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया है, बट वी आर गेटिंग द पॉइंट्स x एंड y. अब एक और कोई एक वैल्यू लेना. सो लेट मी टेक अगेन x इक्वल टू 1. सपोज आई टुक x इक्वल टू 1. सो आई विल गेट माइनस वाई इक्वल टू 4 हो जाएगा. सो माइनस वाई इक्वल टू 3 एंड वाई विल बी इक्वल टू -3. ऑफकोर्स यू कैन डू दीज कैलकुलेशन इन द वर्किंग कॉलम, बट दीज कैलकुलेशन डू नॉट रिक्वायर वर्किंग कॉलम ऑल्सो. आप ऐसे माइंड में भी कैलकुलेट कर सकते हो. सो द पॉइंट इज 1, -3. सो आई हैव जस्ट शोन दिस रफ वर्क ओवर हियर. सो वर्किंग कॉलम में हम लोग या रफ वर्क में इसको कर सकते हैं एंड वी कैन गेट दीज वैल्यूज. Now, if you check the points, देखो यहाँ पे पॉइंट्स क्या है. y का वैल्यू 3 आ रहा है, x का वैल्यू 3 आ रहा है, x का वैल्यू 1, y का वैल्यू 2, x का वैल्यू 4, y का वैल्यू -4, ऐसे सब आ रहा है. सो हाउ शुड आई ड्रॉ द ग्राफ? सो इफ यू हैव लाइक इफ यू हैव अ पेज, तो आप एक सेंटर्ड ग्राफ बना. ठीक है, वॉट इज अ सेंटर्ड ग्राफ? मतलब अगर आपका पेज ऐसा है, ठीक है, सो इफ दिस इज योर पेज, सो यू आर ड्रॉइंग द ग्राफ on the center part. Okay, so there are basically many types of graph possible. Aisa ho sakta hai ki agar aapko negative value zyada aa raha hai. Okay, so if you are getting a value which is more negative, okay, so you can take a graph which is somewhat like this. Okay, if you have a graph in which you are going to get all positive values, to aap graph ko aise bana sakte ho. Matlab page ke end pe aapne x aur y ko draw kiya ho, matlab origin thoda aur page ke end pe aa raha ho aise. सो डिपेंड्स लाइक हाउ द वैल्यूज आर, बट यहाँ पे क्योंकि हमको एक्स और वाई सभी रिक्वायर्ड है, सो दैट इज वाई दिस इज गोइंग टू बी अ सेंटर्ड ग्राफ. ओके, सो लेट मी मार्क द वैल्यू. सो दिस इज द ओरिजिन, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है. हमको यहाँ पे क्या लिखना चाहिए? वी हैव टू राइट द स्केल, वेरी इंपॉर्टेंट. स्केल इज 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1 यूनिट on both axes. Okay, so this is the scale. Now we will mark the points. So ek ek centimeter pe on the graph you will mark the value. So this is 1, 2, 3, 4, 5. Okay, itna kafi hai. Okay, this will be 1, 2, 3, 4 and 5. Same way I will get some values over here also, -1, -2, -3. I don't have many x values in negative, so I will keep it only up to -4. Okay, and this will be negative y, so this is also -1, -2, -3, -4 and -5 will accept. So these are the values at table. ओके, सो हम लोगों ने यहाँ पे इसका एक्स वाई एक्सिस वगैरह जो है मार्क कर दिया. इज दिस मच पार्ट क्लियर फॉर एवरीवन? एनीवन हैज एनी डाउट इन दिस? ओके, नाउ वी विल स्टार्ट विद द प्लॉटिंग पार्ट ऑफ इट. ठीक है, हम लोग इसको प्लॉट करेंगे एंड देन वील गेट द लाइंस. ओके, एनी डाउट इन दिस मच पार्ट? सो आप देख सकते हो दिस इज मच मोर टीडियस बिकॉज we know how to solve these equations simultaneously, but this is graphical method, so we have to use the graph only. Dusra method se isko hum log nahi kar sakte. Theek hai, so what we can do over here, let us start. Dekho, first point hai 0, 3. Okay, so what is 0, 3?
that will be on the y-axis. So this is 0, 3. Next is 3, 0. So 3, 0 कहाँ पे होगा? x-axis पे. तो x का value 3 है और y का value 0 है. So that is my point 3, 0. So this is 0, 3. This is 3, 0. And I will take one more point 1, 12. मतलब sorry 1, 2. तो x का value है 1 and y का value है 2. So x का value है 1 and y का value है 2. Correct. So this is roughly the point that we will get 1, 2. Okay. So this is x is 1 and y is 2. Okay. So this is the point 1, 2. So यहाँ पे तीनों points mark किया है. So now let us join this. Okay. So when we join these three points, I will get the first equation. So I'm joining these three points. I will get a straight line. And what is this straight line? This is our line x plus y equal to 3. Okay. Now let us do the same thing for the second line also. Okay. So the second line mein kya hai? There is 0, -4. Correct. So I will take some other. Well, so 0, -4. Abhi 0, -4 kaha pe aayega? That will be on the negative y-axis. Okay. So x ka value 0 hai. Or y ka value ka -4. So that will be coming on the negative y-axis. So this is 0, -4. Anyone has any doubt in the plotting part? X ka value 4, 0. So this is the value 4, 0. Kisi ko bhi isme koi doubt hai? Everyone is able to understand this? Okay hai? Yes sir. Theek hai? Yes sir. Abhi aage continue karte. So now the point is 1, -3. So yaha pe 1 and this is -3. So now let us join this three points also. So 1, -3 and this 4, 0. Ye sab jo hai yaha pe se aise pass ho jayega. Okay. So this is what I am getting. Okay. Now of course this is not the proper graph. Okay. एकदम प्रॉपर ग्राफ बनाया होता तो आई वुड हैव गॉट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आल्सो वेरी इजीली. सो इट इज x माइनस y इक्वल टू 4. ओके. सो नाउ ऑब्वियसली आई वांट टू फाइंड दैट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. तो ये जो पॉइंट है, ओके, दिस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, सो आई विल गेट द वैल्यू ऑफ x. अभी एग्जैक्ट वैल्यू जो है, ओके, ये तो हमको उसके ग्राफ पे से ही मिल रहा था. ओके. But over here, I can say this is a value exactly between 3 and 4. And this is a value exactly between 0 and minus 1. So my point of intersection, x, y. Okay. Jab hum log graph pe banayenge, we can easily see that the point of intersection will be x value is 3.5 and y value will be -0.5. Okay. So this is what we will get as the point of intersection. X ka value hoga 3.5 and y ka value hoga -0.5. So that is how we have to solve this by the graphical method. So dhyan mein rakhna, graphical method mein hum logo ye pura effort dalna padta. Although the sum might be very simple, we can use it, like solve it by using the simultaneous equation method. But kyunki sum mein bola hai, it is to be done by the graphical method. So that is why we are going by this method. Okay? So dhyan mein rakhna how to go by the graphical method. Okay. Agar hum log ne yahan pe substitute bhi kiya hota na, same you could have got the correct answer in this way also. Like check karte. So x plus y is equal to 3 tha. And the second one was x minus y is equal to 4. So x minus y is equal to 4. See, can you see this point of intersection that we are getting? Achha, ye value minus, ye 3.5 hai, 0.5 hai. Okay. So it is 3.5 and 0.5. See, can you see this is the point of intersection? 3.5 and -0.5. Okay. So मतलब अपना आंसर जो है दैट इज करेक्ट 3.5 एंड -0.5. एनी डाउट इन दिस? ओके. ऑफ कोर्स जब ग्राफ पेपर होगा तो आपको आंसर करेक्टली दिखेगा.
अगर आपने ग्राफ प्रॉपर ड्रॉ किया है तो यू विल गेट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वेरी इजीली. ओके, सो लेट अस नाउ गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस वन. ओके, सेकंड क्वेश्चन फर्स्ट सम. अब इसमें से मैं बहुत सारे सम्स नहीं करूंगा बिकॉज ऑल द क्वेश्चंस आर गोइंग टू बी डन इन द सेम पैटर्न. वी आर गोइंग टू सॉल्व द ग्राफ, वी आर गोइंग टू प्लॉट द पॉइंट्स, we are going to get the point of intersection, all that will be the same thing. Okay, so x plus y equal to 6 and x minus y equal to 4. So these are the two equations that we have. So second question, first sum. So that is x plus y equal to 6 and x minus y is equal to 4. Okay, so these are the values that we have. Let us solve them and get the answers. So I will start with x plus y equal to 6. I will require the points. I got this doubt when you was teaching the first sum. Correct. When you, during the table part, you wrote 0, 0, 3, 3, 0. Barabar. And you also wrote 1, 2. Correct. But in the textbook over here, it is mentioned 5. अच्छा, वहां पे उन्होंने पर्टिकुलर वैल्यू लिया है. ओके ओके, सो मतलब वाई का वैल्यू आपको 5 अज्यूम करना है तो एक्स का वैल्यू आपको क्या मिलेगा. ओके, सो इन दैट केस इफ दे हैव गिवन दैट वैल्यू, सो व्हाट वी विल हैव टू डू इज वी विल हैव टू टेक द वैल्यू ऑफ वाई एज 5. ओके, सो एक्स प्लस वाई इक्वल टू 3, सो आई विल हैव टू टेक दिस वैल्यू इक्वल टू 5. So x will be equal to minus 2. ऐसे केस आएगा. Okay, but you can take any point. Okay, I took 1 because that was a very simple point. But someone who is taking y equal to 5, obviously x का value तब क्या हो जाएगा? That will become minus 2. Okay, so the point in that case, okay, so that will be minus 2 comma 5. So minus 2 and this will be plus 5. So minus 2 and plus 5. So, यहाँ पे कहीं पे जो है उसका पॉइंट होगा. सो अपॉन एक्सटेंडिंग दिस लाइन माइनस 2.5 उसके ऊपर आ जाएगा. बट यू कैन टेक एनी 3 पॉइंट्स. ओके, अब वहां पे उन्होंने टेक्स्ट बुक में मेंशन किया था 5, दैट इज व्हाई आई एम टेकिंग इट 5. अदरवाइज आई वुड हैव प्रेफर टू टेक लाइक समथिंग मोर इजियर. ओके, सो इट इज बेटर दैट यू टेक समथिंग लाइक 1 or 2. ओके, सिंपल वैल्यूज लेना सबसे बेस्ट रहेगा. सो अपार्ट फ्रॉम 0, it is better to take some very simple value like 1 or 2 or minus 1 as such. Is this doubt clear? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. So now let us start by this same question, same tarike se, x plus y equal to 6. Okay. So I'm taking first value x equal to 0. Okay. So when I'm taking x equal to 0, matlab x chala gaya. So I'll be left with y equal to 6 and my point will be 0, 6. Now again x plus y equal to 6. In this case I will take y equal to 0. Okay, so y is 0, so I will get the value of x equal to 6 and the point will be 6, 0. Now again x plus y equal to 6. Now you can take a very simple point 1 or 2. Okay, ऐसा कोई सिंपल वैल्यूज ले लो. ओके, सो सपोज आई टुक x इक्वल टू 1. सो इफ आई एम टेकिंग x इक्वल टू 1, द वैल्यू ऑफ y विल बिकम 6 - 1 विच इज इक्वल टू 5. सो माई पॉइंट विल बी 1, 5. ओके, इज दिस क्लियर? ये तीनों पॉइंट्स क्लियर है सबको? ऐसे कोई फिक्स नहीं दैट यू हैव टू टेक सम पर्टिकुलर वैल्यू ओनली. सो यू कैन टेक सम सिंपल वैल्यूज. जीरो तो रखना है, एक्स और वाई का वैल्यू जीरो रखना, दैट विल गिव यू लाइक इजी पॉइंट्स फॉर प्लॉटिंग. बट अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन टेक वन मोर वेरी सिंपल वैल्यू ऑफ आइदर एक्स और वाई. ओके, नाउ लेट अस डू द सेम थिंग फॉर द सेकेंड लाइन, एक्स माइनस वाई इक्वल टू 4. ठीक है, so it is x, y and x comma y. So भी x का वैल्यू हम लोग जीरो लिखते हैं, so x is zero, so obviously y will be ending up as minus 4
So it is 0 comma minus 4. Okay, just a second. Did I write the right equation? Yeah. So it is 0 comma minus 4. Now I take y equal to 0. So x minus y equal to 4, if I'm taking y equal to 0, so obviously ye pura chala gaya. I will be left with x equal to 4. So my point is 4 comma 0. And lastly, I can take a very simple value. Suppose I took x equal to 1. So y ka value kya ho jayega? That will be minus 3. So again, it is 1 comma minus 3. Okay. So this was the same line that we had seen in the previous question. So that is why the points are also remaining the same. Again, aap kya karna? Abhi ek centered graph banana. Because I require points on the negative value also. Okay. And I'll draw a slightly bigger graph because I want the value of x equal to 6 and y equal to 6 also. Okay. So I want the value x equal to 6, y equal to 6. So obviously I will have to, okay, take a little bigger axis. So this is 1. So of course, ye origin hai O. Ye hamara x axis ho gaya, ye hamara y axis ho gaya. Okay. And then you will take the scale. So yahan pe aap scale likhoge. So all this is very important that you do not forget to write any of this. You have to mention that this is the x axis, this is the y axis. Aap chahe to isko x dash, isko y dash bhi likh sakte ho. Okay. And then you will mark the value. So it is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Of course, mujhe 6 tak hi chahiye, but I will take one more extra point, 7. Same way over here also, this will be 1. 2, 3, 4, 5, 6, and also there is one more point, 7. Now this side over here, I'll get -1, -2, -3. Now I don't have many values of x negative. So bahut zyada nahi likha to bhi chalega. So it is -1, -2, -3, -4. Of course, these are not measured, so obviously. ये हम लोग ऐसे लिख सकते हैं -6. ओके, नाउ लेट अस स्टार्ट विद द प्लॉटिंग पार्ट. तो 0,6, सो 0,6 इज अ वैल्यू, x का वैल्यू 0 और y का वैल्यू 6, ऐसा है करेक्ट. सो 0,6 इज अ पॉइंट ऑन द y एक्सिस पॉजिटिव साइड. 6,0 मतलब x का वैल्यू 6 और y का वैल्यू 0, सो ऑब्वियसली दिस इज द वैल्यू 6,0. 1,5, 1 and 5. So यहाँ पे कहीं पे ये पॉइंट आएगा 1,5. So this is the point 1,5 that we did. And now we will join these three points. Of course, तीनों points साथ में join करेंगे. So we will get the required line. So ये point जो है यहाँ पे ही है. Okay. So now we are getting the equation x plus y equal to 6. सो x प्लस वाई इक्वल टू 6 जो है ये हम लोग का लाइन हो गया. नाउ लेट अस स्टार्ट विद द सेकंड लाइन सेम मैनर. सो द सेकंड लाइन इज 0,-4. सो x का वैल्यू 0, y का वैल्यू -4. सो दैट इज ऑन द नेगेटिव y एक्सिस. 4,0, x इज 4 एंड y इज 0. 1,-3, सो दिस इज द पॉइंट 1,-3. And then we will join all these three points together and we will get the required point of intersection. So this required point of intersection is coming somewhat around 5,1. Okay. So most probably the point of intersection over here is xy is 5,1. Okay. So xy, this is 5, so yeah, our required point of intersection. Okay. 5,1. So it isn't that difficult. Again, this was a very simple type of question. X or y ka value jo hai 5,1. We can check that also in our calculator over here. So x minus y equal to 4 to same tha. Yaha pe x plus y equal to 6 hai, barabar. So you can see where the point is happening. It is happening over here. That is 5,1. Correct. So this is the required point of intersection that we are getting, 5,1. Is this clear for everyone?
ऑफ कोर्स दीज आर नॉट मेजर्ड यस ग्राफ्स, सर तो इस वजह से पॉइंट एकदम 5.1 नहीं दिख रहा, बट वो तो ऑब्वियसली बिकॉज आई हैव नॉट मेजर्ड द ग्राफ्स. ओके, सो उतना तो डिफरेंस होगा ही. इज देयर एनी वे टू चेंज द लेआउट ऑफ दिस? जस्ट अ सेकंड, मुझे एक बार. आई डोंट थिंक वी हैव अ आइडिया फॉर दिस. या आई थिंक वी हैव दिस. हाँ करेक्ट. सो ये भी एक ग्राफ पेपर के जैसे बन जाए. सो नाउ वी कैन इजिली प्लॉट एंड गेट द रिक्वायर्ड वैल्यू. सो होपफुली दिस इज हेल्पफुल. थोड़ा सा लिखते इसमें, आई विल जस्ट सी टू इट. आई एम यूजिंग मोर ऑफ ब्लू और रेड. ग्रीन के ऊपर लिखूंगा तो शायद आपको दिखाई नहीं देगा. ओके, होपफुली ये क्लियर है. ओके, सो लेट मी मेक दिस बैकग्राउंड ओनली. अभी हम लोग इसको ग्राफ पे आराम से बना सकते हैं, ठीक है? सो यू कैन इजीली सी द वैल्यूज आल्सो. सो सेकंड क्वेश्चन, x plus y equal to 5, x minus y equal to 3. यू कैन ट्राई दिस क्वेश्चन, दिस इज नॉट दैट डिफिकल्ट. ठीक है, आई विल गो फॉर द नेक्स्ट वन. x plus y equal to 0 एंड 2x minus y equal to 9. ओके, सो लेट अस गो टू द थर्ड क्वेश्चन. ओके, सो x plus y equal to 0. सो दिस इज द थर्ड क्वेश्चन. x plus y equal to 0 and 2x minus y equal to 9. Okay, so this is what our question is. Okay, so x plus y equal to 0 and 2x minus y equal to 9. So let us see, isme bhi humko kya karna hai. We will require x, y, x, comma y. Okay, this will be so much easier, I think, drawing like this. So x, y and x, comma y. So x, y, x, comma, y. So I take x equal to 0, y be equal to 0. Here I got correct. So if I'm taking x equal to 0, y is also equal to 0. So one of my points is the origin itself. Now I cannot take y equal to 0. Because here y ka value already 0 aa gaya hai. Okay. So I cannot take y equal to 0 now. So I will take anything except for 0. So x plus y equal to 0 hai. So, अब क्या करना, आप जीरो नहीं लेना. एक्स के लिए भी वाई के लिए भी ऑलरेडी वो हो गया है. सो आई टेक एनीथिंग एल्स. सपोज आई टुक वन, एक्स इक्वल टू वन. ओके, सो दिस इज वन प्लस वाई इक्वल टू जीरो. सो वाई का वैल्यू क्या बन जाएगा, माइनस वन. सो दिस इज नाउ गोइंग टू बी वन कॉमा माइनस वन. ओके, सो एक और पॉइंट मिल गया मुझे, वन कॉमा माइनस वन. एंड द नेक्स्ट वैल्यू दैट आई वॉन्ट इज, suppose I took say 2, okay, so 2 plus y equal to 0. So if I take x equal to 2, y will be equal to minus 2 and the point will be 2 comma minus 2. So this is what we are getting right now. Okay, so x plus y, okay, x plus y equal to 0, uska equation ban gaya. Now let us see for 2x minus y equal to 9. Okay, again this will be easy. 2x minus y equal to 9. So x, y, x, comma y. So अभी मैं क्या करता हूं, x का वैल्यू 0. So x का वैल्यू अगर मैंने 0 कर दिया, I will get y equal to minus 9. So y का वैल्यू क्या हो गया, माइनस 9 हो गया. नाउ इन दिस केस, सिंस आई एम गेटिंग अ वेरी बिग वैल्यू फॉर y, आई कैन ड्रॉप द वैल्यू ऑफ x इक्वल टू 0 टोटली. अगर चाहिए तो ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो हम लोग स्केल को भी चेंज कर सकते हैं. आई कैन टेक द स्केल एज 1 सेंटीमीटर इज 2 यूनिट्स. अगर मुझे माइनस 9 तक इजीली पहुंचना है, वी कैन डू दैट ऑल्सो. बट आई थिंक माइनस 9 मैनेज हो जाना चाहिए. सो 0 कमा माइनस 9, आई कीप इट एज इट इज. Now I'll take y equal to 0. So if I take y is equal to 0. So y ka value 0. So what is x will be equal to? It is 9 by 2. Correct. So 9 by 2 matlab 4.5. So this is my point, 4.5 comma 0. And lastly, I will take one very simple value for x. Suppose I am taking x is equal to 1.
So 2x minus y equal to 9 tha. I am taking x is equal to 1. So 2 into 1 minus y. तो ये सब कैलकुलेशंस आप रफ वर्क में कर सकते हो. सो व्हाट विल यू गेट, y इक्वल टू दैट विल बी मतलब माइनस y इक्वल टू 9 माइनस 2, y इक्वल टू माइनस 7. सो y इज इक्वल टू माइनस 7. सो दिस आर द पॉइंट्स दैट वी गेट. इज देयर एनी डाउट इन द पॉइंट्स दैट वी हैव ऑब्टेन टिल नाउ? किसी को भी इसमें कोई डाउट है? एनीवन हैज एनी डाउट इन दिस? क्लियर है ये? नो. ओके ठीक. सो अभी सिंस आई वांट माइनस 9 तक जाना है एंड मेरा एक्स और वाई का वैल्यूज बहुत ज्यादा बड़ा तो है नहीं, दे आर क्वाइट मैनेजेबल. सो आई वांट मोर नेगेटिव नंबर्स ऑन द वाई साइड. सो आई विल टेक माय ग्राफ ओवर हियर लाइक दिस. ठीक है, तो यहाँ पे मैं ऐसे ले रहा हूँ. ओके, सो आई कैन इजिली मार्क दिस. सो दिस इज 1, दिस इज 2, दिस इज 3, 4, 5, 6, 7, इतना काफी है वैसे. x, y, origin, x dash, y dash, scale, 1 centimeter equal to 1 unit on both axes. Okay, अब प्लॉटिंग करते हैं. अच्छा सॉरी, यहाँ पे ये भी लिखना बाकी था. सॉरी. सो दिस इज 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4. यहाँ तक इतना काफी है. नाउ x इज नेगेटिव, सो इट इज माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5. दिस मच इज इनफ. y का वैल्यू हमको काफी चाहिए. सो इट इज माइनस 1, माइनस 2, दिस इज माइनस 3, दिस इज माइनस 4, माइनस 5, माइनस 6, माइनस 7, माइनस 8 एंड माइनस 9. सो यहां तक जो है अभी हमारा सब वैल्यूज हम लोगों ने मार्क भी कर लिया. सो जो भी रिक्वायर्ड वैल्यूज है वो सब इसी के अंदर है. सो नाउ आई कैन स्टार्ट माई प्लॉटिंग. सो द फर्स्ट पॉइंट दैट आई हैड वॉज दैट वॉज 0,0. ठीक है, सो माई फर्स्ट पॉइंट वॉज 0,0. ठीक है, सो दिस वॉज 0,0. Next point was 1,-1. So x का वैल्यू 1 और y का वैल्यू माइनस 1. सो दिस इज माई पॉइंट 0,-1. दिस इज 0,0. ओके, लास्ट इज 2,-2. सो दिस इज अ पॉइंट 2,-2. सो नाउ आई कैन जॉइन दीज थ्री पॉइंट्स बाय अ स्ट्रेट लाइन एंड आई विल गेट दिस लाइन ओवर हियर. सो दिस इज माई लाइन x प्लस y is equal to 0. Okay, so यहाँ पे हम लोग ने प्लॉटिंग किया. दिस इज माई पॉइंट 0,0. ओके, दिस इज माई पॉइंट 1,-1 एंड दिस इज माई पॉइंट 2,-2. सो दीज आर द पॉइंट्स दैट वी आर गेटिंग. नाउ लेट अस टेक द नेक्स्ट लाइन. सो सेकेंड लाइन के लिए हमारे पास पॉइंट्स क्या क्या है? आई विल टेक दिस. सो 0,-9. ओके, 0,-9 वाई पे नेगेटिव पे. 4.5, अभी 4.5 4 और 5 के ठीक बीच में होगा. सो मतलब यहाँ पे ये सेकेंड और थर्ड लाइन के बीच में. सो दिस इज 4.5 एंड नेक्स्ट इज 1,-7. सो x का वैल्यू 1 और y का वैल्यू -7. सो दिस इज माई थर्ड पॉइंट 1,-7. सो इफ आई जॉइन दीज थ्री पॉइंट्स नाउ आई शुड बी गेटिंग द रिक्वायर्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. सो यहाँ पे ये जो है दिस इज द लाइन दैट वी कैन ड्रॉ ओवर हियर. So, this is the line that we're getting. Approximately, देखो आप कहाँ पे पास होगा, 3,-3 से पास हो रहा है. So, most probably that is the required point of intersection as well. So, it is 3,-3. Okay. So, ये थोड़ा exact ही value रहता है generally. So, 3,-3, that is the required point of intersection. So, the required x, y for us is 3,-3. Okay. Obviously, 3,-3 तो ये line के ऊपर है. अगर मैं यहाँ पे चेक करके देखूं तो भी मुझे 3,-3 करके जरूर आएगा. ओके, सो डेफिनेटली 3,-3 इज द रिक्वायर्ड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. वी कैन क्रॉस चेक इट ऑल्सो. ओके, सो वी हैव x प्लस y इक्वल टू 0 एंड वी हैव 2x-y इज इक्वल टू 9.
करेक्ट. सो देखो आप किधर आके मीट हो रहा है, दैट इज एट दिस पॉइंट, दैट इज 3, -3. इज दिस क्लियर फॉर एवरीवन? सबको ये ग्राफिकल मेथड समझ में आ रहा है? यस यस सर. सो द ऐप ऑलरेडी हैड दिस ग्राफ पेज, सो दैट वाज अ वेरी हेल्पफुल थिंग, सो दैट यू कैन इजीली अंडरस्टैंड नाउ हाउ द ग्राफ इज टू बी डन. सो यहाँ पे एक्चुअली ऐप में काफी सारे फीचर्स है, सो दैट हेल्प्ड अ लॉट. ओके, so hopefully I think you can solve the remaining questions. Let me just check, are the numbers too big or anything too difficult in that? Okay, yahan pe I think 5x minus 2y equal to 0, that might be a little difficult for you to solve, right? 2x minus 3y equal to 4, 3x minus 3y minus x equal to 4. Yahan pe zara dhyan dena, yahan pe 3y minus x likha hai. Okay, you can always write it as x minus 3y equal to minus 4. Minus sign se multiply karna. So this is not in the proper order. Thoda sa dhyan rakhna, ye jo hai, this is not in the proper order. Okay, so you can solve this question. It is not that difficult, but I will solve one more question. Okay, because I think this question can be a little problem for you to manage. Okay, so main kya karta hu, main ye solve karke aapko bata deta hu. Okay, at least पॉइंट्स वगैरह फाइंड करने में आपको डिफिकल्टी नहीं होना चाहिए. सो वील जस्ट सॉल्व दैट क्वेश्चन ऑल्सो एंड देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट एक्सरसाइज. ठीक है, सो ओवर हियर वी हैव, ओके, ग्राफिकल मेथड का जो है इतना ही पार्ट है, जस्ट हम लोग को बस दो तीन और सम करना था. तो रिमेनिंग क्वेश्चन यू कैन ट्राई, बट आई विल सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 5 डेफिनेटली, दैट इज रिक्वायर्ड. सो लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन, 5th क्वेश्चन. Okay. Set background. Okay. ठीक है, सो अभी स्टार्ट करते हैं. सो दिस इज द 5th क्वेश्चन, 3x माइनस वाई इक्वल टू माइनस 7. ओके, सो 3x माइनस वाई x minus 4y is equal to minus 7 and 5x minus 2y is equal to 0. Okay, so 3x minus 4y equal to minus 7 and 5x minus 2y equal to 0. So ye apna do equations hai. So let us solve, find their points and plot and solve. Okay, so 3x minus 4y equal to minus 7. So we have x, y, x, comma y. So let us substitute and find the values. सो भी इसमें अगर मैंने x का वैल्यू 0 और y का वैल्यू 0 ऐसे मार्क करने स्टार्ट किया, आई विल बी एंडिंग अप विथ फ्रैक्शंस, और फ्रैक्शंस भी ऐसे होंगे ना, दैट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू सॉल्व ऑल्सो. ओके, जस्ट इमेजिन इफ आई पुट 3x माइनस 4y इज इक्वल टू माइनस 7. तो अगर मैंने यहाँ पे x के जगह पे 0 रखा, आई विल गेट y इक्वल टू 7/4. अभी ये प्लॉट करना तो बहुत ही डिफिकल्ट होगा, करेक्ट? So this is not a very simple value to plot. Okay, you will learn how to plot such points also. आपको सिखाया जाएगा 7/4 कैसे plot करते, but that is very higher studies. मतलब बाद में कहीं पे आपको सिखाया जाएगा 7/4 का plotting कैसे करते, how to change the scale for that. Obviously ये तो हम लोग यहाँ पे करेंगे तो बहुत difficult है. So it is better that I substitute x का value as 1. y का वैल्यू भी एस 1 और 0, व्हाटएवर, 1 माइनस 1, दोनों में से कुछ सब्स्टिट्यूट करते हैं. ठीक है, सो सपोज आई सब्स्टिट्यूट x इक्वल टू 1. ठीक है, सो आई विल गेट 3 इनटू 1 माइनस 4y इक्वल टू माइनस 7, करेक्ट? तो ये 3 इधर आ जाएगा, सो माइनस 4y इज इक्वल टू माइनस 7 माइनस 3, मतलब ये हो जाएगा माइनस 10. माइनस माइनस कैंसिल, y विल बी 10/4
or I can write it as 5 by 2, yeah, 2.5. So now this point can be easily plotted. 2.5 is much more easier to plot compared to 7 by 4. So my point is 1, 2.5. Is this clearly understood? Pehla point, 1, 2.5. कैलकुलेशंस रफ वर्क में ही करना, दैट इज बेटर. अभी एक्स का जगह पे मैं क्या सब्स्टिट्यूट करता हूँ, नेक्स्ट व्हाट आई विल डू इज आई विल सब्स्टिट्यूट माइनस वन. दैट इज ऑल्सो वेरी इजी टू प्लॉट. सो 3, -1 -4y इक्वल टू -7. सो ये -3 है, इधर आने पे +3 हो जाएगा. सो आई विल गेट -4y -7 +3. So what is this equal to? -4y equal to -4. Y will be equal to -, cut 4 भी cut हो जाएगा. Y equal to 1. So my next point is -1, 1. देखो ये भी बहुत easily plot हो गया. Is there any doubt in this? X का value मैंने 1 और -1 रखा. And I'm getting very easy values which can be plotted quite normally. इतना भी नहीं like बहुत फ्रैक्शन कुछ है. किसी को भी इसमें कोई डाउट है? सर सर वो जो 1.1, 2.5 वाला आप वापस समझा सकते हो क्या? ठीक है. सो देखो आप पे 3x - 4y इज इक्वल टू -7. सो दिस इज आवर इक्वेशन. नाउ आई एम सब्स्टिट्यूटिंग x इक्वल टू 1. So I will get -4y equal to -7. So 3 ones are 3 है, correct? तो ये इधर आ जाएगा, -3 बन जाएगा. So -4y equal to -7 -3. So that is -4y is equal to -10. -minus cut, y का वैल्यू हो जाएगा 10/4. 2 2s are 4. 2 5s are 10. 2 से कट किया मैंने. अब 2 पाई को जब डिवाइड करेगा, सो पाई को जब दो पार्ट में डिवाइड करेगा तो 2.5 बन जाएगा. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ y दैट आई एम गेटिंग इज 2.5. ऐसे ठीक है. ओके थैंक यू. सिंपल कैलकुलेशंस. ओके नाउ वी जस्ट हैव टू फाइंड वन मोर वैल्यू. ओके एक और वैल्यू जब मैं फाइंड करूंगा, सो नाउ आई कैन देन प्लॉट. सो अभी देखो मैंने x के वैल्यू सब्स्टिट्यूट किए थे, करेक्ट? x का वैल्यू को 1 और x का वैल्यू को -1 रखा. अभी मैं y का वैल्यू को यूज करता हूँ, ठीक है? सो भी यहाँ पे क्या हो गया, ये 3x, आई विल पुट y इक्वल टू 1, ओके? सो -4 × 1 इज इक्वल टू -1. सो x के लिए मैंने 1 और -1 सब्स्टिट्यूट किया. अभी 1 और -1 से तो इजी प्लॉटिंग कोई नहीं हो सकता, बराबर? तो वो तो मैंने सब्स्टिट्यूट कर लिया. अभी मैं y का वैल्यू 1 रखा, ठीक है? So what is this going to be? 3x - 4y. अब ये माइनस से इधर आ जाएगा तो it will become plus. So 3x = -7 + 4. ऐसे हो जाएगा. What is -7 + 4? That will be equal to -3. 3 3 कट हो जाएगा. X will be equal to -1. So this is the value of x that I will be getting. That is -1. So y का वैल्यू 1, x का वैल्यू -1. So this is also very easily, एक सेकंड ना, x का वैल्यू -1, हाँ, x का वैल्यू -1 आ रहा है. जस्ट अ सेकंड, एक मिनट. इसमें क्या हुआ कि मुझे पॉइंट्स रिपीट हो जा रहे हैं. लाइक यहाँ पे जो y का वैल्यू 1 आया है, आई एम गेटिंग द सेम वैल्यू ओवर हियर. तो मतलब मैं उसको यूज नहीं कर सकता. सो आई विल हैव टू गो फॉर सम अदर पॉइंट ओनली, ठीक है? सो अभी यहाँ पे आप क्या करो, नेक्स्ट पॉइंट जो इजिली प्लॉट हो सकता है, सपोज आई टेक I cannot take 2. I can take 3. हाँ, 3 प्लॉट हो जाएगा. सो सपोज आई टेक x इक्वल टू 3, ठीक है? x का वैल्यू 3, थोड़ा फ्रैक्शन आएगा बट ठीक है. सो 3 × 3 - 4y = -7, ठीक है? सो 3 × 3 हो गया 9. दिस वैल्यू विल कम ऑन द अदर साइड. -4y = -7 - 9, that is -16. Minus minus will cancel. I will get y equal to 4.
So my third point for plotting that I'm getting is 3, 4. And all these points are like, which can be easily plotted. ऐसा points नहीं है कि जो easily plot नहीं होगा. सबको ये clear है? Are you able to understand the three points that we have found? 1, 2.5, -1, 1 and 3, 4. किसी को भी यहाँ तक कोई भी doubt है? No sir. No sir. Okay. Now let us go for the next part. So that is 5x - 2y = 0. So what is 5x - 2y = 0? इसका plotting कैसे करेंगे? Of course, एक वाली तो 0, 0 आराम से हो जाएगा. That is not a problem. Okay. So x, y, x, y. So this is the three points. So x, y. So if I take x = 0, obviously I will get y is also = 0. So one point is 0, 0. इसमें तो कोई doubt नहीं. Now when I am solving it further, okay. So I have 5x - 2y = 0. अब इसका plotting कैसे करें? करेक्ट, ऐसा होना चाहिए कि लाइक आई कैन इजीली गेट द वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई. सपोज इफ आई टेक x = 1, बिकॉज जनरली हम लोग वैसे ही करते हैं ना, सिंपल पॉइंट्स, एक्स का वैल्यू अगर मैंने 1 लिया, सो 5 - 2y = 0, -2y = -5, -, कट, y का वैल्यू 5/2 आएगा, दैट इज 2.5. सो ये 2.5, 1, 2.5. अभी तो इसमें तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी मिल गया. देखो आप, दिस विल बी द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन 1, 2.5. कॉमन पॉइंट हमको पहले ही मिल गया. सो दिस वाज आल्सो लाइक नॉट दैट डिफिकल्ट, बट पॉइंट्स में अगर आपने गलत पॉइंट ले लिया ना, तो इसको प्लॉट करना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा. सो दैट इज व्हाई आई एम डूइंग दिस क्वेश्चन. सो 1, 2.5, एक वैल्यू हो गया. अब ऐसे ही एक और कोई सिंपल वैल्यू ले लेते हैं. सपोज इफ आई टेक, नाउ आई कैन नॉट टेक y = 1, डेफिनेटली y = 2 will also be a fraction only. Okay. X का वैल्यू -1 ले लेते, सिंपल सा पॉइंट है. इफ आई टेक x = -1, ओके, सो -5 है, इस तरफ आ जाएगा. सो -2y = +5 एंड y = 5/-2, कट, -2.5. सो -1, -2.5. So these are all the points that I have to plot, and I already know what is the point of intersection because both the lines solving ke time pe hi uspe 2.5 aa raha. So definitely the common point is 2.5. So we have ek bar points dekh lo kitne sare hai. Mera x ka sabse bada value 3 hai aur y ka sabse bada value 4 hai. नेगेटिव साइड पे एक्स का वैल्यू -1 है और वाई का वैल्यू -2.5 है. तो बहुत बड़ा ग्राफ का जरूरत कोई है नहीं. ओके, सो आई डोंट रिक्वायर अ वेरी बिग ग्राफ, थोड़ा बहुत हम लोगों सब इसमें प्लॉट करना ही है बस. सो दिस इज द ओरिजिन, दिस इज द एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, स्केल, ऑल दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. 1 cm = 1 unit on both axes. So this is point 1, 2, 3, 4, 5. यहाँ पे भी वही सब करते हैं, 1, 2, 3, 4. ओके, 4 तक काफी है. 1, 2, 3, 4. This will be also 1, 2. -1, -1. So -2, -3 and -4. ठीक है, सो एक्स वाई ओरिजिन सब प्लॉट कर लिया है. सो फर्स्ट पॉइंट इज 1, 2.5. सो 1 और 2.5, 2 और 3 के बीच में होगा. सो दिस विल बी द पॉइंट 1, 2.5. ठीक है, एक्स का वैल्यू 1 है और वाई का वैल्यू यहाँ पे क्या है, 2.5. सो नेगेटिव जो है, सॉरी नेगेटिव नहीं, 2 और 3 के बीच में जो है, so that is 2.5. next is -1, 1. So x का वैल्यू -1
और y का वैल्यू प्लस वन, सो दिस इज द पॉइंट दैट आई विल गेट. ओके, सो माइनस वन कॉमा प्लस वन, देन आई हैव पॉइंट थ्री कॉमा फोर, सो दिस इज द पॉइंट थ्री कॉमा फोर, सो आई कैन सी दैट द लाइन इज समवॉट लाइक दिस. ठीक है, सो दिस इज द फर्स्ट लाइन दैट वी आर गेटिंग ओवर हियर. ओके, बिकॉज़ दिस इज नॉट पासिंग थ्रू माइनस टू, इट इज पासिंग समवेयर बिटवीन माइनस टू. ठीक है, सो ये अपना लाइन हो गया. नेक्स्ट अभी क्या करते हैं, दिस इज द लाइन 3x माइनस 4y इक्वल टू 7, ऑफ कोर्स 3x माइनस 4y इक्वल टू माइनस 7, सो ये अपना लाइन के लिए लिखा. सेकंड इज 0, 0, दिस इज द फर्स्ट पॉइंट 0, 0, देन इज 1, 2.5, ये एक है, एंड माइनस 1, -2.5, मतलब यहां पे कहीं पे आएगा. सो दिस इज द लाइन दैट विल बी ड्रॉन. ओके, सो इस केस में अपना लाइन कैसा होगा, दैट विल बी जॉइनिंग दीज थ्री पॉइंट्स. ठीक है, सो एक तो ये होगा जॉइन और ये यहां से आगे कुछ. सो दिस इज द सेकेंड लाइन दैट वी हैव, 5x - 2y equal to 0, and the common point is of course 1, 2.5, so the required point of intersection x comma y is 1, 2.5, so ye jo hai, this will be our final answer. Hopefully how to plot and find the point of intersection, this type of question is clearly understood by everyone. Anyone has any problem in this? सबको ये क्लियर है, बिकॉज द नेक्स्ट मेथड दैट इज द डिटर्मिनेंट मेथड और द क्रैमर्स रूल इज वन वेरी वेरी इजी टाइप ऑफ क्वेश्चन. ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बहुत ही इजी लगेगा. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट 1.3 देन. इसमें काफी सारे थियरी दिया हुआ था, बट वो सब हमारे लिए कोई काम का नहीं है. तो ये जो है गैब्रियल क्रैमर, दिस वाज़ द पर्सन हु गेव दिस रूल, क्रैमर्स रूल जो है. ओके, सो यूजिंग दिस वी कैन सॉल्व इक्वेशंस वेरी वेरी इजीली. द ओनली थिंग दैट वी रिक्वायर टू अंडरस्टैंड इज डिटरमिनेंट्स. ठीक है, सो लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट फाइल. सो वी आर गोइंग टू सॉल्व द इक्वेशंस बाय यूजिंग क्रैमर्स रूल. ओके, solving linear equations by using Cramer's. So solving the linear equations by using Cramer's rule. Now, what is the Cramer's rule? अब वहां तक जाने से पहले तो हम लोग को सीखना है कि what is a determinant. So सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि what is a determinant. So simply determinant is four values, four numbers, okay, which are written in such like parallel lines के बीच में लिखा जाता है. So determinant क्या होता है, it is a value which is obtained by solving these four numbers. So if I have something like a, b, c and d, okay, so determinant iska kya hoga, I will cross multiply the values. Okay, I will cross multiply the values and subtract them. So mera answer actually aisa hai, it is a d minus b c. Yes, this is the value of a determinant. Of course this is a determinant of order 2 cross 2. Okay, so this is a determinant of order 2 cross 2, matlab do row aur do column ke. Theek hai, so 2 rows and 2 columns. So this is how we find the determinant of matlab this is how we find the determinant. Usme do row do column hoga to determinant ka tarika ye hai, it is always this diagonal multiplied first. Theek hai, pehle ye diagonal multiply hoga minus ye diagonal. So it is AD minus BC, hamesha aise hi aayega. Okay, so if I have numbers like this, suppose if I have 2, 3, 4, 5,
टेल मी व्हाट इज द डिटरमिनेंट दैट वी विल बी गेटिंग. कोई बता सकता है व्हाट इज द डिटरमिनेंट फॉर दिस? 10 माइनस 12. करेक्ट. दिस शुड बी रिटन 10 माइनस 12 एंड द फाइनल आंसर विल बी देन माइनस 2. सो ध्यान में रखना पहले ये डायगोनल ही मल्टीप्लाई होगा माइनस जो दूसरा डायगोनल है. सो इट इज 2 इंटू 5 माइनस 4 इंटू 3 10 माइनस 12 दैट इज माइनस 2. ओके सपोज आई give you one more determinant. Suppose it is 5, 2, 2, 3. What is the determinant of this? 15 minus 4. 15 minus 4 hoga, correct? 11. So that will be equal to 11. That is simple determinant. Determinant kaise find hota hai? It is diagonal, product of the diagonal. Pehle ye diagonal multiply hoga minus ye diagonal. ठीक है. सो जानबूझ के मैं हमेशा एक ही एरो डाल रहा हूँ यहाँ पे ऐसे. ठीक है. दैट इज बिकॉज दिस डायगोनल इज टू बी मल्टीप्लाइड फर्स्ट. ठीक है. अगर आपने उल्टा किया तो ऑब्वियसली आपका आंसर गलत होगा. ओके सो ऑलवेज आई पुट ओनली वन एरो बिकॉज ओनली दिस डायगोनल इज मल्टीप्लाइड. ऑब्वियसली फिर बाकी सब्ट्रैक्शन जो होगा वो सेकेंड डायगोनल का होगा. सो दैट इज व्हाई आई पुट द एरो लाइक दिस ऑलवेज. ओके सो ध्यान में रखना पहले ये मल्टीप्लाई होगा माइनस ये मल्टीप्लाई होगा. डोंट मेक अ मिस्टेक इन दैट बिकॉज फिर डिटर्मिनेंट का वैल्यू टोटली गलत हो जाए. नाउ वॉट इज क्रैमर्स रूल, हाउ डू वी सॉल्व इट? ओके सो इसमें एक्चुअली हम लोग को तीन डिटर्मिनेंट का जरूरत पड़ेगा. ठीक है. आई टेल यू हाउ द डिटर्मिनेंट्स आर. बट टू अंडरस्टैंड दैट लेट अस टेक अ सिंपल एग्जाम्पल. सपोज आई हैव 2x प्लस y इज इक्वल टू 6 एंड आई हैव x माइनस y इज इक्वल टू 4. सिंपल सा इक्वेशन दिया है. We can of course solve them simultaneously, but Cramer's rule से क्या होगा बड़े बड़े numbers भी हम लोग आराम से solve कर लेंगे. ठीक है. So इसमें अभी हमको क्या लगेगा, we will require three determinants to solve these two equations. I will require how many determinants? Three. I will require d, I will require dx and I will require dy. ठीक है. तो d क्या है, dx क्या है, dy क्या है. तो d मतलब मैं ये कॉन्स्टेंट्स को भूल जाऊंगा. ठीक है. मैं किसको भूल जाऊंगा, कॉन्स्टेंट्स को भूल जाऊंगा. और मैं क्या लिखूंगा, आई विल राइट ओनली द कोएफिशिएंट्स ऑफ एक्स एंड वाई. सो आई विल गेट टू, देखो एक्स के साथ क्या है, टू, वाई के साथ है वन, एक्स के साथ है वन और वाई के साथ है माइनस वन. ठीक है. सो दिस इज द डी वैल्यू दैट आई एम गेटिंग. ठीक है. ये डिटरमिनेंट को मैं सॉल्व करूंगा. सो व्हाट विल आई गेट, आई विल गेट माइनस टू माइनस वन विच इज इक्वल टू माइनस थ्री. ठीक है. तो ये डी हो गया. नाउ फॉर डीएक्स. अब डीएक्स कैसे करेंगे हम लोग, ये जो एक्स का वैल्यूज है, ठीक है, ये जो है ये एक्स का वैल्यूज था, ये वाई का वैल्यूज है, करेक्ट. तो एक्स के वैल्यूज पे मैं ये कॉन्स्टेंट्स लिखूंगा. ठीक है. एक्स के वैल्यूज पे मैं क्या लिखूंगा, कॉन्स्टेंट्स, मतलब 6, 4. ये कहां पे आ गया, एक्स के जगह पे आ गया. वाई के जगह पे जो था वही रहे. सो दैट इज 1 माइनस 1. अब इसका डिटर्मिनेंट करते हैं. सो आई विल गेट -6 -4. सो दैट इज व्हाट, -10. ठीक है. सो ये मेरा डी एक्स का वैल्यू. Now I will find dy. So what is dy equal to now? Okay. So dy का वैल्यू कैसे आएगा, अभी y के जगह पे, ये y का जगह. ठीक है. So this was the values of y. These were the values of x. तो अब मैं y के जगह पे constants को लिखूंगा, मतलब मैं यहाँ पे लिखूंगा 6, 4. ठीक है. constants को लिखा और बाकी का वैल्यू तो d में से ही देख के लिखना है. So ये 2, 1 ही रहेगा. So this value will come over here 2, 1. अभी आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सो आपको कितना आएगा, दिस विल बी 8 माइनस 6 इक्वल टू कितना हो जाएगा, 2. सो दीज आर द वैल्यूज दैट आई एम गेटिंग फॉर डी, डी एक्स एंड डी वाई. अभी भी हमारा आंसर खत्म नहीं हुआ है, हमको तो एक्स वाई फाइंड करना था. तो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे द क्रैमर्स रूल. सो द क्रैमर्स रूल इज x के लिए फॉर्मूला है dx अपॉन d और y के लिए फॉर्मूला है
by upon d. ठीक है, सो व्हाट इज dx upon d? dx का वैल्यू है माइनस 10, d का वैल्यू है माइनस 3, माइनस माइनस कट 10 बाय 3, dy का वैल्यू है 2, dz d का वैल्यू है माइनस 3, सो माय आंसर इज माइनस 2 बाय 3. देखो आप ये हमारा आंसर है x और y का, 10 बाय 3 एंड माइनस 2 बाय 3. ग्राफिकल मेथड से भी इजी है डेफिनेटली, एंड इनफैक्ट इसमें जो हमने पहले प्रीवियसली सीखा था उस मेथड से भी क्रैमर्स रूल ज्यादा इजी है, बिकॉज वी डोंट हैव टू थिंक एनीथिंग, जस्ट हमको डी डी एक्स डी वाई फाइंड करना है. डी कैसे फाइंड करते हैं? कॉन्स्टेंट्स को भूल जाओ. डी एक्स कैसे फाइंड करते हैं? एक्स के पार्ट को भूल जाओ, उसके जगह पे कॉन्स्टेंट्स को लिखो. डी वाई कैसे फाइंड करते हैं? वाई के नंबर्स को भूल जाओ और उसके जगह पे कॉन्स्टेंट्स को लिखो. ओके, सो इफ यू रिमेंबर दिस मच एंड द फॉर्मूला फॉर क्रैमर्स रूल, एक्स इक्वल टू डी एक्स अपॉन डी, वाई इक्वल टू डी वाई अपॉन डी, तो हम लोग क्रैमर्स रूल का सम बहुत ही इजीली कर सकते हैं. ठीक है, होपफुली आपको ये एग्जाम्पल क्लियर है. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड द एग्जाम्पल? ठीक है, सो मैं क्या करता हूँ, अभी ये फर्स्ट सेकेंड क्वेश्चन तो दिस आर जस्ट सिंपल क्वेश्चन बेस्ड ऑन डिटर्मिनेंट्स, जस्ट आपको डिटर्मिनेंट फाइंड करना था. ठीक है, सो यू विल जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई, सो 3 इंटू 5 माइनस 4 इंटू 2, ये सब तो बहुत ही सिंपल है. ठीक है, सो आई वोंट आई एम नॉट राइटिंग दैट पार्ट, आप लोग इसको सॉल्व करके देखना, मैं डायरेक्टली ये पार्ट कर देता हूँ. ठीक है, सो इसमें देखो m और n में लिखा हुआ है, सेम ऐसे ही करेंगे हम लोग. इसमें हम लोग डी डी एम और डी एन फाइंड करेंगे. ठीक है, सो वी कैन गेट द वैल्यूज ऑफ m एंड n ऑल्सो, सो इट डजेंट मेक एनी डिफरेंस वॉट वेरिएबल इज यूज, द मेथड विल रिमेन द सेम. सो वी हैव फर्स्ट इक्वेशन 3x माइनस 4y इक्वल टू 10. ओके, सो मेरा पहला इक्वेशन जो है, थर्ड क्वेश्चन फर्स्ट सम, 3x माइनस 4y इक्वल टू 10 एंड 4x प्लस 3y इक्वल टू 5. सो 4x प्लस 3y इक्वल टू 5. ठीक है, सो अभी स्टार्ट करते हैं डी फाइंड करते. सो डी के लिए क्या करने बोला है आपको? कॉन्स्टेंट्स को आप भूल जाओ. ठीक है, डी के लिए आपको क्या बोला है कि आप कॉन्स्टेंट्स को भूल जाओ. तो यहाँ पे बचेगा 3 माइनस 4, 4 एंड 3. क्रॉस मल्टीप्लाई किया, करेक्ट, सो आई विल गेट 3 3 इज़ 9, माइनस ऑफ माइनस 16, सो दैट विल बी 9 प्लस 16. ओके, सो ये वैल्यू हो जाएगा 9 प्लस 16, दैट इज 25. एनी डाउट इन द वैल्यू ऑफ डी? सबको क्लियर है डी का वैल्यू क्या है? अभी सोच के बताओ मुझे dx के लिए क्या लिखना चाहिए. What should I write in this first column and what should I write in the second column? dx क्या होगा? कोई बता सकता है? 3 10 10 3 10. Three ten. And then 4 5. ओके, सी अभी यहाँ पे आपने क्या मिस्टेक किया ऋषिका, आपने x के जगह पे आपको कांस्टेंट लिखना चाहिए. ठीक है, सो मतलब आप 3 4 नहीं लिखोगे. ठीक है, सो यहाँ पे अभी क्या था, 3 4 माइनस 4 3 था. ठीक है, सो अभी आपको क्या करना है, x का वैल्यूज को हटा देना है और उसके जगह पे आपको कांस्टेंट्स को लिखना है. ठीक है, सो डी एक्स का मतलब अब x नहीं रहेगा, उसके जगह पे कांस्टेंट्स आ जाएगा. ठीक है, सो दैट इज व्हाट यू हैव टू रिमेंबर. सो डी एक्स है 10 5 और ये है माइनस 4 3, ऐसे आएगा. ठीक है, सो 10 5 एंड माइनस 4 3. ओके, सो फिर से एक बार समझ जाना कैसे करते हैं हम लोग इसको. ओके, सो डोंट मेक एनी मिस्टेक इन दिस, सिंपल क्वेश्चन है ऐसे. सो 10 इंटू 3 हो जाएगा ये 30 माइनस, ठीक है, 5 इंटू 4 करोगे आप, सो 5 4 जाए कितना हो जाएगा, माइनस 20 हो जाएगा यहाँ पे इस केस में. सो माइनस ऑफ माइनस विल बी प्लस, 30 प्लस 20 इक्वल टू कितना हो जाएगा, 50. dx का वैल्यू क्लियर है सबको? d हो गया, dx हो गया भी. ठीक है, अब सोच के बताओ, टेल मी व्हाट इज द वैल्यू फॉर dy. अभी तो आपको आंसर आना चाहिए, dy के लिए क्या होगा? 3 4 करेक्ट, पहला कॉलम 3 4 रहेगा.
3, 4 and then 10, 5 आएगा करेक्ट. सो पहले कॉलम में 3, 4 जो x का वैल्यू था वैसे ही रहेगा. अब y के जगह पे आपको लिखना है कॉन्स्टेंट्स, सो दैट इज 10, 5. ठीक है, अभी आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो. सो 3, 5 जा 15 माइनस 4, 10 जा 40 हो जाएगा. सो दैट विल बी इक्वल टू -25. सो वी हैव फाउंड डी डी एक्स डी वाई. अब आप क्या लिखना, बाय क्रैमर्स रूल. सो बाय क्रैमर्स रूल आई कैन से व्हाट इज x इक्वल टू, x का फॉर्मूला है dx अपॉन d. सो दैट इज 50 अपॉन 25. सो ये है dx का वैल्यू 50, d का वैल्यू 25. सो 25 टू जा हो जाएगा. y है dy अपॉन d. सो दैट इज -25 अपॉन 25. ये दोनों भी कट हो जाएगा, आंसर आएगा -1. So this is the method, x and y had 2 and -1. So you can see this is much more easier than the both method that we have previously learned, correct? इसमें बड़े numbers भी होंगे ना तो भी ऐसे ही चलना है आपको. d dx dy ढूंढना है और x और y का value आपको easily मिल जाएगा. इसमें fraction भी आया तो भी calculation easy ही रहता. Okay? Even if we have fractions, the calculation remains very very simple. कोई डाउट है इसमें, किसी को भी इसमें कोई डाउट है? नो सर. नो सर. ओके, लेट अस देन कंटिन्यू. तो यहाँ पे अभी आगे देखते हैं इसमें क्या लिखा है. 4x + 3y = -4. सो वी हैव 4x + 3y. सेकंड क्वेश्चन. So 4x + 3y = -4. And second is 6x = 8 - 5y. यहाँ पे थोड़ा सा उन्होंने बराबर इक्वेशन नहीं लिखा है. 6x = 8 - 5y. Now this is not written in the proper manner, correct? 6x = 8 - 5y से लिखा है. So 6. This is not the proper manner in which we write the equation, correct? करेक्ट तरीका क्या है कि सभी x और y का टर्म्स को आप एक तरफ रखो और कॉन्स्टेंट्स को दूसरे तरफ रखो. सो द करेक्ट वे ऑफ राइटिंग दिस इज 6x + 5y = 8. सो दिस इज द करेक्ट वे ऑफ राइटिंग द इक्वेशन. सो 4x + 3y = -4 एंड 6x + 5y = 8. तो भी ये दोनों जो है, दीज आर द इक्वेशंस दैट वी विल बी यूजिंग फॉर सॉल्विंग द सम. So, अभी डी को फाइंड करते हैं. टेल मी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डी. कोई बता सकता है डी का वैल्यू क्या होगा? 4, 6 and 3, 5. वेरी गुड. सो इट इज 4, 6 and 3, 5. अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करो. 4, 5 जा 20, 6, 3 जा 18. सो इट इज 20 - 18 दैट इज इक्वल टू 2. डी हो गया. डी एक्स के लिए टेल मी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डी एक्स. डी एक्स कैसे लिखोगे? आपको x के जगह पे कॉन्स्टेंट लिखना है. 4, 8 and 3, 5. हाँ, -4, 8 and 3, 5. करेक्ट. सो कॉन्स्टेंट -4, फिर 8 था 3, 5. सो अभी इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना. सो दिस विल बी -20 - 8, 3 जा 24. सो दैट विल मेक इट -44 हो जाएगा. बहुत बड़ा नंबर है बट ठीक है, जो आएगा वही आंसर है. एक्स का वैल्यू यहाँ पे शायद से 22 आने वाला होगा. अब डी वाई के लिए करते हैं. व्हाट इज डी वाई नाउ? कोई बता सकता है डी वाई क्या होगा? वाई के जगह पे आप कॉन्स्टेंट्स को लिखो. 4, 6 - 4, 8. करेक्ट. अभी इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना. 4, 8 जा 32 और ये 6, 4 जा 24 हो जाएगा. करेक्ट. सो दैट विल बी -24. सो माइनस ऑफ माइनस मतलब प्लस हो जाएगा. सो दिस इज 32 + 24. सो दैट इज इक्वल टू 56. सो ये हमारा वैल्यू सारा. ओके. सो नाउ बाय यूजिंग क्रैमर्स रूल. सो देयरफॉर बाय
famous rule. So x equal to हो जाएगा dx upon d, y equal to हो जाएगा dy upon d. So what is dx upon d? That will be minus 44 upon 2. So that makes it minus 22. And dy is 56 upon 2. So that comes out to be equal to 28. So अपना point of intersection actually इस case में क्या है? It is minus 22 comma 28. ठीक है? हम लोग चाहे तो इसको चेक भी कर सकते हैं. We can check this in the graph that we have over here. So the equation was, first equation was 4x plus 3y equal to minus 4. Correct. So it was 4x plus 3y equal to minus 4. So ये पहला line है और दूसरा line जो है, it is 6x plus 5y equal to 8. Okay. So it is 6x plus 5y is equal to 8. Okay. So we इसका point of intersection देखो यहाँ पे आ रहा है. So this is the required point somewhere over here. Okay. So यहाँ पे आप देख सकते हो point of intersection कहाँ पे आ रहा है, ये आ रहा है. देखना है point क्या है. देखो minus 22, 28. So this is the required point of intersection, minus 22, 28. Is this clear for everyone? सबको ये समझ में आ रहा है ये? Yes sir. Okay. So this is how we use the Cramer's rule to solve the question. Okay. So Cramer's rule भी एक बहुत important type का question है, because it makes the sum very much easy. Okay. But the thing is, इसमें हमको cross multiply करना है, calculate करना है. Okay. अदरवाइज ज्यादा कुछ है नहीं इसमें, सिंपल से क्वेश्चन है. सो यू कैन सी व्हाट इज गिवन इन द थर्ड क्वेश्चन. एक्स प्लस टू वाई इक्वल टू माइनस वन, टू एक्स माइनस थ्री वाई इक्वल टू ट्वेल्व. सो इसको सॉल्व करते हैं. सो ये वाला जो है आप लोग ट्राई करो सॉल्व करने के लिए. सो इट इज गिवन व्हाट, एक्स प्लस टू वाई इक्वल टू माइनस वन. सो एक्स प्लस टू वाई इक्वल टू माइनस वन and 2x minus 3y equal to 12. Okay, so भी आप क्या लिखोगे, d dx and dy. Okay, sorry, पहले d लिखोगे, d dx and dy. So you try to find the values d dx dy and find the values of x y. Okay. So by Cramer's rule करके did anyone get the value of d? Yes sir. क्या आ रहा है d का value? Minus 7. Correct. So d value is minus 7. Rishika is right. What is the value of dx? Minus 21. Correct. So this value is also correct. So Joyson ne jo answer kiya, that is right, minus 21. Did anyone get the value of dy? Yes sir, 14. Correct. So that is also right,
सो ऋषिका गॉट द आंसर डी वाई इज 14. सो भी आप इसको डिवाइड करना, सो मैंने इसका आंसर ऑलरेडी बता दिया, इट इज 3 एंड माइनस 2. ओके, सो इट इज माइनस 21 अपॉन माइनस 7, दैट विल बी प्लस 3, एंड 14 अपॉन माइनस 7, दैट विल बी माइनस 2. सो एक्स और वाई का वैल्यू जो है इट इज 3 एंड माइनस 2. ओके, सो अभी मैं क्या करता हूँ, इसमें से फोर्थ और फिफ्थ आप लोग होमवर्क के लिए ट्राई करना. फिफ्थ में जैसे मैंने पहले बताया, यू हैव टू राइट डी एम एंड डी एन, एंड फिर एम के लिए आप फॉर्मूला यूज करोगे डी एम अपॉन डी, और एन के लिए डी एन अपॉन डी. सो फोर्थ एंड फिफ्थ क्वेश्चन कैन बी सॉल्व वेरी इजीली. सिक्स क्वेश्चन भी बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बट ये यहाँ पे आके थोड़ा सा फ्रैक्शन दिख रहा है, सो बेटर आई जस्ट टेल यू हाउ टू सॉल्व दैट. ओके, सो सिक्स क्वेश्चन में थोड़ा सा मैं आपको हेल्प करता हूँ, आप लोग ही सॉल्व करना, बट मैं स्टार्ट आपको बताता हूँ. सो 2x प्लस 3y इक्वल टू 2, सो दैट इज अ फर्स्ट इक्वेशन, 2x प्लस 3y इक्वल टू 2, सो दिस इज व्हाट क्वेश्चन नंबर 6, राइट. सो 2x प्लस 3y इक्वल टू 2 एंड x माइनस y बाय 2 इक्वल टू 1 बाय 2. नाउ यहाँ पे से मुझे फ्रैक्शन को हटाना है, सो दिस इज नॉट द प्रॉपर फॉर्म दैट इट शुड बी रिटन इन, करेक्ट. सो x माइनस 1 बाय 2 इक्वल टू, सॉरी, x माइनस y बाय 2 इक्वल टू 1 बाय 2, दैट इज नॉट द प्रॉपर फॉर्म. तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्रू आउट बाय 2, सो आई विल गेट 2x माइनस y इक्वल टू 1. नाउ आई हैव गॉट माय रिक्वायर्ड इक्वेशन, सो दिस इज माय फर्स्ट इक्वेशन, दिस इज माय सेकंड इक्वेशन, सो आई विल रिक्वायर d, I will require dx and I will require dy to get my values of x, y, z. ठीक है, सो भी इसमें fractions भी आए तो भी आपको कोई difficulty नहीं होगा, because fraction तो सीधा last में ही आने वाला. ठीक है, so if you are getting x as a fraction, still it will be there only in the last step. So you don't have to like solve a lot of fractions also. So x is dx upon d, y is dy upon d. ठीक है, सो d dx dy, सो अभी आप स्टार्ट करो d के लिए. ओके, सो दिस विल बी 2 3 2 एंड माइनस 1. dy के लिए, सॉरी dx के लिए, यू विल गेट 2 एंड 1 एज द कॉन्स्टेंट्स एंड 3 एंड माइनस 1 ओवर हियर, एंड देन फॉर dy सेम आपको ऐसे ही सोच के करना है. ठीक है, so tell me what is the value of t dx dy and then we can get x and y also. So graphical type ka sums jo hai, that is something that you will require a little practice. Okay, baki ka sums to ye Cramer's rule aur previous wala types to bahut easy, itna difficult types nahi hai. Okay, what is the value of d that you are getting? Minus 8. Correct. So d is minus 8. Dx will be minus 5. So dy will be, minus 2. Correct. So this will be minus 2. So, इसमें फ्रैक्शंस आ रहा है आपके आंसर में, बट यू डोंट हैव टू वरी अबाउट दोस फ्रैक्शंस, बिकॉज़ एकदम लास्ट स्टेप में फ्रैक्शंस आ रहा है. सो दिस विल बी माइनस 5 अपॉन माइनस 8, सो दैट इज 5 बाय 8, एंड दिस इज माइनस 2 बाय माइनस 8 व्हिच इज 2 बाय 8, बट आई कैन ऑल्सो राइट इट एज 1 बाय 4. सो दीज आर द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई दैट आई एम गेटिंग, इट इज 5 बाय 8 एंड 1 बाय 4. सो ये हमारा रिक्वायर्ड इक्वेशंस का आंसर है. Is this clear for everyone? Everyone is able to understand the questions that we have done today. So major chunk of the chapter is almost over. Okay. So यहाँ पे अभी थोड़ा सा और different type का sums हमको करना है, like questions you can see over here, जिसमें x और y denominator पे. Okay. So this does not look like a linear equation at all. Okay, like because x and y, they are coming at the denominator, so obviously this does not even look like a linear equation, but we can make it into a linear equation and then get the required values, resubstitute and get the values of x and y.
सो द क्वेश्चन एक्चुअली डज नॉट इवन लुक लाइक अ लीनियर इक्वेशन, बट हम लोग इसको लीनियर बना सकते हैं. ठीक है, सो वी कैन यूज ऑफकोर्स क्रैमर्स रूल फॉर दैट, और वी कैन यूज लाइक सॉल्विंग द इक्वेशन टाइप. जो भी तरीके से हमको सॉल्व करना है, वी कैन डू दैट. वी कैन यूज क्रैमर्स रूल टू सॉल्व एनी ऑफ दिस क्वेश्चन दैट इज गिवन ओवर हियर. ठीक है, इसमें से कोई भी क्वेश्चन करने के लिए मैं क्रैमर्स रूल का भी यूज कर सकता हूँ, एंड आई कैन यूज नॉर्मल इक्वेशंस ऑल्सो, लाइक साइमल्टेनियस सॉल्व करना, वेरिएबल्स को, कोई एक वेरिएबल को एलिमिनेट करके दूसरे को फाइंड करना. सो वी कैन यूज एनी ऑफ द मेथड टू फाइंड द आंसर. अभी यहाँ पे जो है, सो नेक्स्ट लेक्चर में ही मैं वो टाइप के सम्स के ऊपर जाऊंगा वेयर वी हैव एक्स एंड वाई एट द डिनोमिनेटर, एंड देन वी विल ऑल्सो हैव दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, व्हिच इज द व्हाट इज दिस वर्ड प्रॉब्लम. ठीक है, सो यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम टाइप के सम्स को भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं. ठीक है, सो आई गेस नाउ आई थिंक यू कैन सॉल्व अ फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम द प्रॉब्लम सेट ऑल्सो. ओके, so I think you can easily solve this fifth question, 1, 2, 3, 4. Okay, this question can be solved very easily. You can find the values of this determinants. ये भी बहुत easily हो जाएगा. Graphical में से भी आप ये कोई भी sum कर सकते हो, but at least ये 2-3 sum करना. Okay, so you can try these few questions to find the values of x and y. So 1, 2, and 4. Okay, so the problem set is also getting like solved little by little because most of the questions are very similar to what we have done. Okay, the problem set mein se bhi kuch questions main karunga later on. Okay, and then we have these questions that we have to do, that is a word problem. So word problems bhi thoda sa ek important hai, usme bhi hum log thoda time deke aaram se discuss karenge. Okay, so this is it for today from my side, everyone. What we have marked over here also, okay, so just see to it that you solve these questions also from the problem set. Okay, so graphical methods, determinants and Cramer's rule pe based questions. Okay, so aap log isko bhi try karke dekhna, you will get the values of x and y for those questions. Okay, so this is it for today from my side, everyone. Next lecture jab hoga to usme hum log word problems aur wo thoda special type ka equations ko hum log solve karenge. Okay, where we are converting it into a linear equation, matlab practice set 1.4. So this is it, everyone. So next lecture we will continue with. Okay, so thank you for your cooperation. We'll continue in the next lecture.